बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अब्दुल गनी राशि और आप सबको अपने चैनल एजी राशि हेल्थ टिप्स में खुशामदीद कहता हूं। जैसा कि हेल्थ से रिलेटेड कोई ना कोई टिप्स मैं आपकी खिदमत में पेश करता रहता हूं, जिससे आप फ़ायदा हासिल कर सकते हैं। आज भी एक बेहतरीन टिप्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हुआ हूँ। एक ऐसा नुस्खा लाया हूँ जिसको ज़िंदगी में एक बार इस्तेमाल करने से आप हिचकी से मुकम्मल तौर पर छुटकारा हासिल कर सकते हैं। इस टॉपिक में मैं ऑलरेडी एक वीडियो बना चुका हूँ जिसमें मैंने 6 टिप्स बताए थे जो कि फिल हिचकी को ख़त्म कर सकते हैं। तो बिना वक्त ज़ाया किए चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ। इस नुस्खे में इस्तेमाल होने वाली अशिया आपको बआसानी और बाराज आपके किसी भी करीबी पंसारी की दुकान से मिल जाएंगी, जो कि दर्ज झेल हैं। नंबर 1 6 मासे पुदीना, नंबर 2 6 मासे लौंग, नंबर 3 6 मासे इलायची दाने, नंबर 4 6 मासे मुस्तरी, नंबर 5 6 मासे जायफल, नंबर 6 ढाई मासे गुलकंद। इन तमाम चीज़ों को ख़रीदने से पहले इस बात का ज़रूर ख्याल रखें कि ये तमाम चीज़ें अच्छी क्वालिटी की और ताज़ी होनी चाहिए। सिवाय गुलकंद के बाकी तमाम चीज़ों को एक अच्छे बर्तन में डालकर जूसर मशीन में इस तरह पीसें कि तमाम चीज़ें मुकम्मल तौर पर पाउडर बन जाएं। अब इस पाउडर को एक साफ़ सुथरे बर्तन में डालकर गुलकंद को अच्छी तरह से मिला लें। जब गुलकंद और पाउडर अच्छी तरह मिक्स हो जाएंगे तो ये माजून टाइप का एक नुस्खा बन जाएगा। और यही नुस्खा हमारी आज की वीडियो का अहम टॉपिक था, जिसके इस्तेमाल से हम पुरानी से पुरानी हिचकी से छुटकारा पा सकते हैं। ऐसा दोस्त या उसका जानने वाला हिचकी की बीमारी में मुब्तला है और उसने काफ़ी खर्च किया लेकिन उसको हिचकी से छुटकारा नहीं मिलता, तो आपने सिर्फ इस नुस्खे से सिर्फ 1 चम्मच उसको खिलाएं। इंशाअल्लाह ताला ज़िंदगी भर हिचकी से छुटकारा मिल जाएगा। ये थी आज की वीडियो। यकीनन वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और बेल के आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच जाए।